हाय फ्रेंड, मेरे दोस्तों, मंगलवार फिर वही चिकन भी दोस्तों देसी ही चल रहा है दोस्तों। ये देखो दोस्तों, देसी चिकन और उसका सूप एक नंबर है मेरे दोस्तों। एक टेस्ट लेके आपको बताते हैं। ये देखो दोस्तों, बहुत बढ़िया टेस्ट है दोस्तों, बहुत बढ़िया अरोमा है। देसी चिकन आज अच्छा लगे, लाइक सब्सक्राइब कमेंट जरूर करिएगा। ओके दोस्तों, सी यू।